हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है मेरे चैनल पे। मैं एमडी सलमान मिस्त्री, गोड्डा झारखंड से। आज मैं आपको बताने वाला हूं कि हमारे पास स्प्लेंडर प्लस की बाइक है और उसके अंदर टिक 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 आवाज़ करती है, जैसे टैपिट भी करती है टिक टिक, पिस्टन पिन भी आवाज़ करती है इस तरह से। और हमारा वाल जब टकराता है, ठीक है, पिस्टन पे, तो ये तीनों आवाज़ जो होता है ना बिल्कुल सेम होता है। तो इस प्रॉब्लम को हम कैसे सॉल्व करेंगे वो भी इस वीडियो में बताएंगे। और पहले मैं आपको बाइक का साउंड सुना दूं, बाइक किस तरीके से टिक टिक की साउंड करती है। बाइक सामने खड़ी है, मैं अभी आपको दिखाता हूं। साउंड सुनिए आप किस तरीके से ये साउंड कर रही है। देखिए जैसे कि लग रही है पिस्टन का जो है ना पिन बज रही है, लेकिन मुझे पता है और मुझे वैसा लग रहा है ये पिन नहीं, ये पिस्टन टकरा रहा है, ठीक है, वाल में, इसीलिए इस तरीके से आवाज़ कर रही है। अभी मैं इसको खोलूँगा और आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाऊँगा इसके अंदर क्या इस तरीके से साउंड कर रही है। आप आवाज़ ध्यान से सुनिए। आवाज़ बिल्कुल ऐसे बज रही है जैसे कि चूड़ी बज रही हो। तो कहने का मकसद है कि गाड़ी में इस तरीके से अगर साउंड होती है तो हमें पता ही नहीं चलता कि पिस्टन पिन आवाज़ कर रही है, ये टैपिट कर रही है, ठीक है, ये वाल टकरा रहा है। तो इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे वो मैं पहले इसको खोलूँगा, उसके बाद फिर मैं आपको दिखाऊँगा। और इस तरीके से आवाज़ करने का जो होता है ये 3 रीज़न होता है, लेकिन तीनों को चेक करने के बाद वो कन्फर्म हो जाएगा और मैं आपको करके दिखाता हूँ। हमारा जो बाइक बिल्कुल हेड जो है हमारा बाहर निकल चुका है, आप देख पा रहे हैं ये हमारा हेड है और बाइक से मैंने बाहर कर दिया है। तो ये हमारा वाल है, ठीक है। और यहाँ पर मैं आपको पिस्टन दिखाता हूँ कि पिस्टन के अंदर ये कहाँ पर टकरा रही थी। अब ध्यान से देखिए, यहाँ पर देखिए पिस्टन के ऊपर जो है यहाँ पर देखिए दाग आ गया, ठीक है, ये देखिए, है ना। ये जब सामने टकराती थी तो इसीलिए टिक टिक की आवाज़ आ रही थी। यहाँ पर देखिए नीचे नहीं टकरा रही है, ये ऊपर टकरा रही है, ठीक है। तो यही साउंड काफ़ी ख़राब कर रही थी आवाज़। और नीचे टकराने का मतलब है कि ये जो हमारा वाल है नीचे वाला ये टकरा रहा था, ठीक है, ये वाला नहीं टकरा रहा था। तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, सिर्फ हमें क्या करना है, इसके अंदर पैकिंग जो है, ये पैकिंग जो लगेगा इसमें एक पैकिंग इससे लगा देना है और ये आवाज़ फिर हमारा कंट्रोल हो जाएगा। तो अब मैं इसके अंदर पैकिंग जो है आपको नया लगाना है और उसके बाद पुराने पैकिंग से एक पैकिंग को क्या करना है, उसमें एक्स्ट्रा लगा देना है। उसके बाद क्या होगा, आपका कंफर्म आवाज़ बंद हो जाएगा, ठीक है। तो आपको जब भी इस तरीके से प्रॉब्लम आता है तो आपको क्या करना है, सिर्फ एक पैकिंग नया लगाकर और पुराने वाले पैकिंग से एक निकाल लेना है और इसके अंदर लगा देना है। आपका प्रॉब्लम बिल्कुल सॉल्व हो जाएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब कर देना। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, जब तक के लिए बाय बाय।